अगर आपका भी बाइसिकल का डिस्क ब्रेक अच्छे से वर्क नहीं करता है तो आपको चाहिए होगा एक आइसोप्रोपाइल अल्कोहल या फिर एक इथेनॉल, और वो भी नहीं है तो आप सैनिटाइज़र भी ले सकते हो। और आपको एक स्प्रेयर बोतल चाहिए होगा। इथेनॉल और या फिर आइसोप्रोपाइल अल्कोहल को आपको स्प्रेयर में भर लेना है, और उसके बाद आपको डिस्क ब्रेक के ऊपर स्प्रे करना है। स्प्रे करने के बाद थोड़ी देर आप छोड़ दो इसको। थोड़ी देर छोड़ने के बाद क्लोथ ले लेना है एक ऐसा, और इसको पोंछ लेना है। देख सकते हो अब जो है आपके डिस्क ब्रेक से ना ही नॉइज़ आएगा और ना ही